तो फ्रेंड अगर आप लोग का भी स्नैपचैट के अंदर दोस्तों आपका जो म्यूजिक नहीं आ रहा, जैसे आप लोग रील बनाते हैं, चाहे कोई स्नैप वगैरह आप बनाते हैं तो आपका साउंड आ ही नहीं रहा है। अगर आपको इस प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, स्नैपचैट में आपका साउंड नहीं आ रहा, आपका साउंड प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, तो फ्रेंड इस वीडियो में आप लोग को हम बताने वाले हैं स्नैपचैट के अंदर साउंड का प्रॉब्लम को कैसे आप लोग को ठीक करना है। इस वीडियो में आप लोग को हम बताने वाले हैं। तो आपसे मेरा यही रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग अभी तक मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें दोस्तों। और दोस्तों अगर आपके पास कोई भी डिवाइस हो, रेडमी, रियलमी, ओप्पो, वीवो, इन्फिनिक्स, सैमसंग वगैरह, आईक्यू वगैरह कोई भी दोस्तों, और सेट हो, आपको इस प्रॉब्लम देखने को मिल रहा फ्रेंड, तो कैसे इसको आप लोग सही करना है इस वीडियो में आपको हम लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जब भी आपको इस प्रॉब्लम देखने को स्नैपचैट के अंदर, सिंपली इस पर आप लोग को ओपन करना, स्नैपचैट को ओपन करते हैं, आपको देखने मिलेगा प्रोफाइल के लोगो पे टच करना, आपको थ्री डॉट के आइकन पे टच करना। कुछ सिक्योरिटी के लिए हम ब्लर कर रहे हैं, उसके यहाँ आपको देखने मिलेगा, एक आपको ऑप्शन यहाँ देखने को मिलेगा, आपको नोटिफिकेशन पे चले जाना और यहाँ से आपको सब टिक टिक रहना चाहिए। इसकी 1 2 3 4 5, सिर्फ इसको आप लोग को अनटिक करना है, फिर सेकेंड नंबर पर बाकी सबको आप लोग को टिक करना है। इतना कर देने के बाद, इतना करना आपको बैक आना, बैक आ जाने के बाद तो आपका जो सेटिंग होता है, सिंपली आपको सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे आप सेटिंग को ओपन कर लो तो आपसे इस इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ आपको क्या करना है, आप लोग को ऐप का ऑप्शन देखने में, इस पर आप लोग को टच करना है और यहाँ दोस्तों क्या करना है, शो ऑल सेक्शन पे चले जाना है, आपको थ्री डॉट पे जाना है, शो ऑल सिस्टम पे चले जाना है और यहाँ आपको सर्च करना है, आपको स्नैपचैट क्या सर्च करना है, स्नैपचैट लिख के आप सर्च करें तो आपसे इस इंटरफेस सिंपली इस पर आप लोग को टच करना है। सबसे पहले इसको यहाँ से आप लोग को फेस स्टॉप करना है। फेस स्टॉप करने के बाद आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ परमिशन पे जाना है और सबसे पहले यहाँ आपको परमिशन देना है, फ़ोन को देना है, माइक्रोफोन, कैमरा, इस सबको आपको सबका परमिशन देना है, क्योंकि उसका परमिशन नहीं देने के कारण आपका म्यूजिक नहीं आता। इतना करने के बाद आपको स्टोरेज सेक्शन पे आप लोग चले जाना है और यहाँ से आपको सबसे पहले इसको यहाँ से आपको क्लियर कैच करना है, क्लियर स्टोरेज नहीं करना, क्लियर कैच करना है। क्लियर कैच करने के बाद यहाँ से आप लोग को बैक आना है, जिससे आप लोग यहाँ से बैक आ जाए। क्लियर कैच करने का यहाँ से बैक आना, बैक आ जाने के बाद आपको फ़ोन का जो प्ले स्टोर है, सिंपली आपको दोस्तों हम प्ले स्टोर को हम ओपन कर लेते हैं फ्रेंड। तो इसके बाद आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है, प्ले स्टोर को सर्च कर लेते हैं, इसको आप लोग को ओपन कर, जैसे ओपन कर लेंगे तो सिंपली क्या करना है, यहाँ आपको सर्च करना है, आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। तो आपने इसके अंदर जब तक खुल ना जाए, खुलने के बाद क्या करना है, आपको जब तक वेट हो जाता है आपको खोल लेना है। खोलने के बाद पूरी तरह से रिलोड लेता है, उसके बाद सर्च आइकन पे चले लेना है और यहाँ आपको सर्च करना है स्नैपचैट लिख के आप लोग सर्च करें, आपके सामने इस इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ मुझे स्नैपचैट अपडेट मांग रहा है। और इसको जैसे आप लोग क्योंकि आपको स्नैपचैट को यूज करना चाहिए, यूज नहीं करते, को बग आता है, आपको अपडेट नहीं करते हैं तो आपको ये प्रॉब्लम देखने में नया नया वर्जन आते रहता है। तो सिंपली यहाँ से आपको अपडेट करना है, जिससे इसको आप लोग को अपडेट कर देंगे। इतना करें दोस्तों, आपका 110% आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड आपसे मेरी रिक्वेस्ट है, आप लोग अभी तक मेरे चैनल पे नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन कर, ताकि दोस्तों इस तरह में होते रहता है फ्रेंड।